दोस्तों यह लड़का गजब का दिमाग लाकर मछली पकड़ता है। लास्ट में देखकर आप भी दंग रह जाइएगा। यह लड़का पानी में एक मछली देखता है, जिसके बाद इसके दिमाग में एक आइडिया आता है। सबसे पहले यह अपने शरीर में कीचड़ लपेटता है। कीचड़ लपेटने के बाद अपने शरीर में रेड बालू लगाने लगता है, ताकि मछली को भी इसके कलर का आभास न हो। यह आदमी नदी के किनारे लेट जाता है और अपने हाथ को फिंगर में गूथे हुए आटे को लपेट लेता है। आटे लपेट कर यह अपने हाथ को पानी में डाल देता है। 10 मिनट के बाद वहाँ मछली आटा खाने आती है। दोस्तों आगे इस वीडियो को देखने से पहले इस तिरंगे को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें। जैसे ही मछली आटा खाने आती है, तभी वह लड़का दोनों हाथ से उस मछली को पकड़ लेता है ना गजब का।